जय जोहार जय छत्तीसगढ़ संगवारी स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हर एक साल में ब्लॉगिंग करके 54 दिन तो गाइस देख सकत हम आया है अभी लेके इंजन। गाइस बहुत दिन बाद आज हम खुले एक ठो इंजन तो वही लेके आया हूँ गाइस। ये देख सकत हो इस ब्लॉक ये दे पिस्टन रिंग वाल दे है मन सब में। और ये हेड के काम हो गए थे। हेड में का करथे एला ओइला लगाथे ब्लॉक कसे नहीं ज़्यादा है। ठीक है अभी इतिले वाल से लगाथे यहाँ पास एक ठोका पिटा गए। तो भाई देख सकत है ये हरे सब चीज़ है ना। अरे हरे ओकर लीवर हरे तो भाई देख सकत है अभी के बजे थे 1 बजे थे। और मैं एक जुपिटर में आया हूँ। ये देख सकत है काला जुपिटर है। चलो चलते सीधा अपना गैरेज इस पीछू लगेंगे। चलो चलते ना अपन सीधा मिलथन गैरेज में। चलते रहे गाइस। बड़े बड़े दुकान है यहाँ देख सकते हो। बड़े बड़े साड़ी दुकान यहाँ शादी वादी होते दिए है। टेंट फूल लगे हैं। तो चलो चलथन गाइस सीधा यार आगे हरे अग्रेसन चौक आए हैं। इतनी आगे इतनी बार अग्रेसन चौक हमन वही तरफ जाना है गाइस। तो चलो चलथन सीधा हमन अग्रेसन चौक।